Yes, he is none other than Sonu Nigam. Sonu ji, I would request you to please come here and accept the bouquet of flowers from Times Music as a token of our thanks for honoring this occasion. Please put your hands together for none other than Sonu Nigam. Welcome, Sonu. Now, I would like to request Mr. Vikramjeet Singh and Mr. Rahul Khanna from Classy Eventors, our event partners, to come on stage and present a bouquet to Sonu Nigam ji. Now, I would like to request Mr. Chand Seth from SOS Nightlife, our branding partners, to come on stage and present a bouquet to Sonu Nigam ji. A PhD in music, an internationally renowned speaker on Sufism, a writer, lyricist, and a poet. Now, I would like to request Rajiv Rana ji to please come here. Please put your hands together for Rajiv Rana ji. Mr. Kuldeep ji is here, who is the guru of Rajiv Rana ji. I would request Varsha ji and Anand ji to present a bouquet to Shri Kuldeep Singh ji, who is Rajiv Rana ji's guru. Thank you so much, sir. Now I would like to request Rajiv sir to say a few words. Can we have a mic, please? Sir, center mein aaiye na. Sir, aa gaya ji. Ma'am, aap thoda left mein aao. Members of the media, the press. Ma'am, thoda left mein. Chal teri maa. Yeah, sir. Look respected here. Members of the press and colleagues. Jo Kuldeep ji mere guru hain, unka naam lete hue baat shuru karunga. Jo ek sachcha lafz hota hai. जो एक सच्ची सोच होती है वो एक फकीर की तरह होती है, लेकिन आज ऐसा दौर आ गया है कि हम एक फकीर और एक भिखारी में फर्क कर बैठे हैं। जो दुनिया को ठुकराता है वो फकीर होता है, लेकिन जिसे दुनिया ठुकरा देती है वो भिखारी होता है। एक सच्ची सोच एक फकीर की तरह है। अरबी जबान में अगर कोई आदमी अपने किरदार में बहुत ऊंचा है तो उसे कहा जाता है आला, और अगर कोई औरत अपने किरदार में बहुत ऊंची है तो उसे कहा जाता है आलिया। इसी तरह अगर कोई इंसान अपनी सोच में अपने किरदार में गिरा हुआ है तो अरबी जबान में उसे कहा जाता है अदना, और अगर कोई औरत अपने किरदार में गिरी हुई है तो उसे कहा जाता है दुनिया। तो जो सोच किरदार से गिरी हुई कलम, किरदार से गिरे हुए लफ्जों को ठोकर मार दे, ऐसे फकीर को सच्ची सोच कहते हैं। इस सोच को जो लोग सपोर्ट कर रहे हैं, आई वुड लाइक टू थैंक टाइम्स म्यूजिक, गौरी जी, वर्षा जी, अनिद्या जी एंड काउंटलेस अदर्स, उन जिनका नाम भी मुझे नहीं पता, मेरे गुरु कुलदीप जी, जिन्होंने मेरा हाथ पकड़कर मुझे ना सिर्फ ऐसे रस्तों पर चलना सिखाया जहां पर सोच की सच्चाई अभी मौजूद है, बल्कि मेरा हाथ पकड़कर मुझे ऐसे रस्तों पर जाने से रोका जहां पर सोच की सफेदी मिट्टी में मिल गई है। सोनू जी के लिए मैं कुछ नहीं कहूंगा, और उसकी दो वजूहात हैं।
और दूसरी वजह ये है कि ना मेरी कलम और ना मेरे लफ्ज इस लायक है कि मैं सोनू जी की तारीफ कर सकूं। और पहली वजह यह है कि मैं वाकई में ही आज तक इस बात का फैसला नहीं कर पाया कि सोनू जी इंसान ज्यादा ऊंचे हैं या कलाकार। थैंक यू सो मच सोनू जी फॉर कमिंग। आज इनकी तबीयत बिल्कुल ठीक नहीं है, सिर्फ मुझे सपोर्ट करने के लिए, मुझे ब्लेस करने के लिए सोनू जी आए हैं। आई वुड लाइक टू थैंक कुलदीप जी, मेरे गुरु, जिनके बिना मुझे इस इंडस्ट्री में ना कुछ करना आता था और ना आगे कभी करना आएगा। जसविंदर सिंह जी आए हुए हैं, Ash King ji is there, Tochi Raina is there, Abhijit Sawant ji is there. There are so many others who have to come, but Nakash Aziz has come. Hello, Nakash. So thank you, media. I just like to add one more thing. You are a very powerful medium, but now it is time that you should support independent music. And I mean music which is independent of the film industry, because believe me, what we do it with much more labor, much more integrity, much more honesty than the film world does. Thank you so much, media, for coming. Have a wonderful evening. Good night and God bless you all. Thank you so much, Rajiv ji. Now I would like to request our chief guest, Sonu ji, to present Rajiv ji with a special certificate of excellence. The certificate honors the rare distinction achieved by Rajiv Rana's book, Sinful, for getting featured in all the major international book festivals. Zordar taaliyan ho jaye. Finally, I would like to request our chief guest, Sonu Nigam ji, the living legend, to say a few words. Boom nikala. Thank you very much. Good evening, everyone. Heartiest namaskars to Kuldeep Singh ji, one of the most respected composers of our country, and Rajiv ji, aapse meri mulaqat kafi kam hai, par jitna bhi jana hu, I've come to know that you are a man with a very, very precious heart and soul, and may you succeed in the future. I actually, for the first time, I'm suffering through such bad bout of dehydration. I guess a lot of traveling and a mixture of some medications has made my tongue so dry, and I cannot even properly talk. And I've been just going to the loo back and forth because of whatever I'm drinking is coming out of my system. So that's why and of course I had promised Rajiv ji, because he's a very good man, and I wanted him to know that I am a man of my words. So even though I was literally not in my senses, I was in such a bad shape, but I did not want the evening to not have me. And my wishes for your books and your writings and everything. Harpreet has given beautiful music for this, and I could see him signing there, Kuldeep ji's son. Come. And media, कृपया कोशिश कीजिएगा, अगर आपसे हो सके तो इंडिपेंडेंट म्यूजिक जो गाने बनते हैं, जो उसको आप पूरा प्रमोट करें, अपनी तरफ से आप अच्छा काम करते हैं, ऑब्वियसली वी होप दैट रेडियो उसको बजाएं और टीवी उसको दिखाएं। दैट्स व्हाट आई प्रे। थैंक यू टाइम्स म्यूजिक, थैंक यू द टीम ऑफ टाइम्स म्यूजिक फॉर गिविंग अस दिस प्लेटफॉर्म। Thank you so much, Sonu ji. Get well soon, and all our best wishes are always with you. Thank you so much. Sonu ji, kuch gunguna deo. Gunguna deo, theek ho jayega. Bas aaj ke din unko maaf kijiye. Mic do na. Jaane ki zid na karo ke main udaas hoon. Aage ke words bhi yaad nahi hai. Really sweet of you, Sonu ji. इनकी तबीयत खराब होने के बावजूद सिर्फ आपके लिए इन्होंने at least दो lines भी गाए. That's really wonderful. Thank you so much, Sonu ji. Thank you so much, Rajiv ji. We'll continue the program. अभी आप सुना दो ना. We would like to felicitate a few personalities from the music industry for their work. I would request Mr. Anandya Banerjee and Varsha for Tochi Raina. Would you like to sing two lines for all of us? Ik tara, ik tara, ik tara.
गाना तो बहुत दूर की चीजें हैं क्योंकि मैं राजीव भाई के लिए कुछ कहना चाहूंगा क्योंकि मुझे पोएट्री से बहुत ज़्यादा प्यार है क्योंकि मैं भी ज़मीन से बहुत जुड़ा हुआ हूँ और बहुत ज़्यादा स्टडी किया हूँ 30-35 साल मुझे भी हो गया मेडिटेशन करते हुए। तो दो लाइन जो मैंने लिखी हैं वो राजीव भाई के लिए कहना चाहूँगा कि पाना जो था वो पा ना सका, पाना जो था वो पा ना सका, वो किताबों से निकल ली है, हासिल हुई जो रूह से उन्हें, पीर पैगंबर, हासिल हुई जो रूह से उन्हें वो किताबों से निकल ली। तो इसलिए जो है मैं राजीव भाई को बहुत प्यार करता हूँ कि मेरा भी दिनचर्या जो है सुबह 6 बजे से मेडिटेशन में रहता 7-8 घंटे का, और गाना तो हम डेली गाते हैं। आज सिर्फ राजीव भाई के लिए इतना ही कहना था, इसको यहीं ख़त्म करते हैं। थैंक यू, थैंक यू सो मच तोशी जी। Together for Harpreet Singh. तालियां भी बजा दीजिए साथ में। थैंक यू सो मच हरप्रीत जी, आपको कुछ दो शब्द कहने हैं राजीव जी के बारे में? Now please put your hands together for Jasvinder Singh. तालियां बजती रहनी चाहिए प्लीज। सीटी बजा दें। जसविंदर जी हम आपसे कुछ सुनना चाहेंगे प्लीज। मैं तो शुभकामनाएं दे सकता हूँ और इतना ही कहूँगा कि राजीव जी को मैं कुछ अरसे से जानता हूँ, बहुत उम्दा शायर हैं और जितने अच्छे शायर हैं उतने अच्छे इंसान हैं, वेरी हम्बल पर्सन। और इन्होंने शुरू में एक गज़ल की एल्बम की थी और तब से मैं मुंतज़र हूँ, इंतज़ार कर रहा हूँ कि कब मुझे मौका मिलेगा इनके साथ एल्बम करने का। तो राजीव जी बहुत बहुत शुभकामनाएँ, बहुत बहुत मुबारकबाद, थैंक यू सो मच। थैंक यू सो मच। Now I would like to invite Ash King. Ash King, please. Yeah. Talia, baja dijiye please for Ash King. And Ash, we want to hear a few words from you. मैं थोड़ा इंग्लिश में बोलूँ या मेरा हिंदी बहुत खराब है? तुसी पंजाबी में कह दो। इंग्लिश अभी मजा आएगा ना? तो हिंदी में ट्राई करूँगा। मैं राजीव भाई के लिए एक गाना गाया, ये एल्बम में नहीं, अभी तक रिकॉर्ड ने फाइनल नहीं हुआ, बट होपफुली नेक्स्ट एल्बम में वो गाना आएगा। एंड निकू जी का कॉम्पोजिशन है भी, आई मीन हरप्रीत जी का कॉम्पोजिशन है, lyrics are being improvised. Okay, main abhi nahi gaunga. And thank you so much for letting me be here. Congratulations on your album and all the best. You're very pretty. Thank you so much. We loved your English. You can sing in Hindi. हर किसी को नहीं मिलता। ओके, तो अभी मेरा सब गाना थोड़ा पुराना है अभी, बॉडीगार्ड। तो मेरा मोस्ट, आई गेस मोस्ट पॉपुलर गाना है आई लव यू बॉडीगार्ड में, तो दिस सॉन्ग्स को आई लव यू। दिल का है क्या राज है, जाने क्या कर गए, जैसे अंधेरों में तुम चांदनी भर गए, कर चांद तारों को मशहूर इतना क्यों, कम वक्त इनसे भी खूबसूरत है तू, 'cause I love you, doo doo doo, yeah yeah yeah, oh, oh, I love you. Thank you so much. Please put your hands together for Nakash Aziz. Zordar taaliyan honi chahiye as usual.
Prakash, you would like to say a few words? Well, यहाँ पर राजीव बाजी जितने आपको serious लग रहे हैं, he's got an amazing sense of humor and मतलब ये तो इनके बाएं हाथ का खेल है लिखना और अच्छी बातें बोलना. So I've always known this man as a very intelligent person and Paji, you're awesome and congratulations. This is just the beginning. Thank you so much. Thank you so much. Thank you so much, Nakash. I would like to invite Taliya nahi baj rahi hai yaar, taliya baja dijiye. Welcome. Uska tali baja. Thank you, Meenal. Would you like to say a few words or would you like to sing something for us? Congratulations, Rajeev Paji. टाइम से वैसे मेरा काफ़ी पुराना रिश्ता है. थैंक्स टू हरप्रीत जी जो कि मेरे हस्बैंड हैं अभी. यस अभी मतलब काफ़ी अरसों से टाइम्स हैज बीन डूइंग गुड वर्क एंड कंग्रेचुलेशंस टू देम. कंग्रेचुलेशंस टू पाजी फॉर सिंफुल बुक लिखी है बहुत खूबसूरत और उससे भी अच्छा काम किया आपने गाना. तो गाना गाने के लिए अगेन आई वुड लाइक टू कंग्रेचुलेट हरप्रीत. बहुत खूबसूरत कॉम्पोजिशन एंड सोनू जी हैज संग इट सो गोज विदाउट सेइंग लिखा आपने है बहुत ही खूबसूरत. सो विशेस आर ऑलवेज देयर. कंग्रेचुलेशंस. चलो चार गा दो. आठ आठ. ओके आई सिंग मेहरम. ये मेरा पहला गाना था फ्रॉम टाइम्स और निक्स ने हरप्रीत जी ने कंपोज किया. सो सिंग दैट. मेहरम मेहरम बोली जावा. मेहरम मेहरम बोली जावा. एक सौदा तोली जावा. मस्ती दे विच डोली जावा. मेहरम मेहरम बोली. एक नंबर. ओ भाई जी ओ. थैंक यू मीना फॉर द ब्यूटीफुल सॉन्ग. अगर गुजराती चुप. एंड नाउ फाइनली आई वुड लाइक टू इनवाइट अभिजीत सावंत. प्लीज पुट योर हैंड्स टुगेदर फॉर अभिजीत सावंत. मराठी बोलायला सांगायचंय. हां बोला बोला. अभिजीत सगळ्यांची रिक्वेस्ट आहे मराठीत बोलायचंय. चलेगा नहीं लेकिन मराठी मध्ये काय बोलणार. ऍक्च्युअली सब लोक सगळे मराठी नाही आहेत त्याचा प्रॉब्लेम आहे. तर मी मराठीमध्येच बोललो असं. पण हा ऍक्च्युअली आता बोलतोच आहे. एवढं इन्फॉर्मल चालेल ना. ऍक्च्युअली राजीव पाजी के साथ मैंने एक एल्बम की थी जिसका नाम था फरीदा. उससे पहले से मैं उनको जानता हूँ और हम लोग बहुत सारे छोटे छोटे डिनर पार्टीज कर चुके हैं. बट एक बहुत ही खूबसूरत एल्बम किया था मैंने और हरप्रीत सिंह यहाँ पर है साथ में तो और नकाश अजीज भी है जिन्होंने मिलकर हमने ये एल्बम किया था. और राजीव बाजी बहुत ही कमाल का लिखते हैं और आज के वक्त में ऐसा इतना रिफ्रेशिंग लिखना और एक अलग ही डीप थॉट होना ये बहुत ही ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है. और उसके साथ ही वो नया भी साउंड करना चाहिए. सो दैट्स वेरी ब्यूटिफुल थिंग फ्रॉम राजीव बाजी एंड आई एम विशिंग हिम गुड लक. थैंक यू. दो लाइन दो लाइन. आई थिंक उनका ही यही एल्बम था जो एक सूफी सॉन्ग था वही मैं गाता हूँ यहाँ पर. बहुत सालों के बाद गा रहा हूँ शायद मिस्टेक हो सकती है. कठड़ी बन पीड़ वे अड़िया. कौन फरीद फकीर वे अड़िया. इश्क फरीदे मैं बस वड़िया. ना घर बार ना देश. फरीदा फरीदा. थैंक यू गाइस. थैंक यू सो मच.